अगर आपके इंजन से भी नॉकिंग की आवाज आती है तो उसको इग्नोर बिल्कुल मत कीजिए। लोग सोचते हैं कि ये साउंड नॉर्मल है, बट ये इंजन डैमेज की अर्ली वार्निंग होती है। इंजन नॉकिंग तब होती है जब इंजन में फ्यूल और एयर का मिक्सचर गलत टाइम पर एक्सप्लोड करता है। स्पार्क से पहले जब ये अनइवन एक्सप्लोजन होता है तब पिस्टन पर एक झटका पड़ता है। इसको ही इंजन नॉकिंग कहते हैं। इससे बचने के लिए राइट ऑक्टेन का फ्यूल यूज कीजिए, इंजन को ओवरहीट ना होने दें और टाइम पर अपनी गाड़ी को सर्विस कराएं। अगर नॉकिंग को इग्नोर किया तो इंजन का खर्चा भारी पड़ेगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा इस कम्युनिटी का पार्ट बनने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।